ये मेरे भाई का दुश्मन जियांग यांग है? हाय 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 एवरीबॉडी। ये तो स्नूकर प्लेयर है ना? ये 9 बॉल के लिए क्यों आया है? जब तक ये नहीं जाते हैं मैं अंदर ही रहूंगी, नहीं तो बहुत अजीब लगेगा। ये कौन है? मैंग ज़ाओडोंग की छोटी बहन। मैं ज़ाओडोंग? ये क्या हो रहा है? क्या है ये? तुम साथ में रहते हो? इसमें मेरा कोई लेना देना नहीं है। ये हमारे हीरो के साथ है। कौन? लिन यांग। क्या ये हो सकता है? और क्या, बिल्कुल हो सकता है। हमारा हीरो किसी से कम है क्या? मेरे जूनियर का टेस्ट ऐसा होगा। लगता है सब चले गए। तुम्हें उठा दिया क्या? वो मैं सोई नहीं थी। इसने तो कहा था ये इस हफ्ते नहीं आएगा। शावर लेकर आता हूँ। लिन यांग वापस आ गया है। हमें शांत रहने को बोल रहा है ताकि तुम सो सको। अब सुनो, जो खाने के लिए लाए थे ले आओ। क्या लाए थे? अरे मैंने कहा था कुछ लाने को, तुमने सुना नहीं था क्या? कुछ कहा था तुमने? अरे जाने दो यार, कुछ भी ले आओ, भूख लगी है। फैन हैं? तुम जाओ। ठीक है। मैं कहाँ से लाऊं? ऑनलाइन देखो। अरे ये जगी हुई है तो आराम से बातें करो, जो मन करे। हाँ सुनो जरा। तुम्हें ये चाहिए?
नो थैंक्स, मैं ठंडी चीजें नहीं खा सकता। अरे इतनी जल्दी पानी में कूद कर आए हो क्या? अपना काम करो। कुछ खाना चाहोगे? खा लिया है। क्या कर रही हो? आइसक्रीम खा रही हूँ। लॉन्ड्री रूम में मिलते हैं। ओह ठीक है, मेरे पास भी कपड़े हैं धोने के लिए। पहले तुम चलो, मैं पीछे आता हूँ। ओके। अरे कहाँ जा रहे हो? बाहर। बाहर कहाँ है? लिन यांग, मैंने कुछ सालों पहले इसे कंपटीशन में देखा था। तुम जानते हो इसका भाई कौन है? तुम दोनों बच्चों के सामने तो ये मत बोलो। फैन हाँ? तुम कर सकते हो। थैंक्स ब्रो।